केजरीवाल की जिस तरह से दिल्ली के मुख्यमंत्री साहब झूठ बोलते हैं, उसी झूठ के अध्याय में उन्होंने एक और नया झूठ बोला है, और वो एक ऐसे वक्त बोला है जहां पर चुनाव का वक्त है, देश के अंदर, दिल्ली के अंदर आचार संहिता लागू है, और वो जानबूझकर एक ऐसे झूठ की ओर मीडिया और लोगों का ध्यान बांटना चाहते हैं, बटाना चाहते हैं अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए। उन्होंने जिस तरह से करोल बाग में मोहल्ला क्लिनिक के डिमोलिशन के चार्ज नॉर्थ कॉरपोरेशन को लगाए हैं, वो बिल्कुल ही झूठ है, बिल्कुल फॉल्स प्रोपेगेंडा है, बिल्कुल बेबुनियाद है। क्योंकि जो काम उन्होंने प्रारंभ किया था वो उन्होंने स्वयं ही मोहल्ला क्लिनिक या जो भी स्ट्रक्चर बनाना शुरू किया, स्वयं ही उसको उठाकर ले गए और स्वयं ही उसकी रिपोर्ट कराई कि ये डिमोलिशन कर दिया। इससे ज़्यादा झूठ क्या हो सकता है? अगर उनके पास किसी भी तरह का कोई सबूत है कि नॉर्थ कॉरपोरेशन ने उनको किसी भी तरह के डिमोलिशन, कोई वीडियो हो कि हम डिमोलिशन कर रहे हैं, तो वो दिखाएं वो। और जहाँ तक अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन की बात है, तो नॉर्थ कॉरपोरेशन या कोई भी कॉरपोरेशन अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन के लिए लगातार विजिल रहता है, लगातार चेकिंग होती है, और उस दौरान ROW पे जो वो कंस्ट्रक्शन कर रहे थे वो क्या था? मोहल्ला क्लिनिक था, और चुनाव के समय जानबूझकर वो ये बात कह रहे हैं और उसको बाकायदा उन्होंने ट्वीट किया। इसका अर्थ यह है कि वो जानबूझकर इस झूठ को फैलाना चाहते हैं जो काम पिछले 4 वर्षों में दिल्ली सरकार ने नहीं किया, और वो काम या अब आकर वो उनको याद आ रहा है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, कल जब उन्होंने ट्वीट किया तो हमने भी उसका जवाब दिया कि किस तरह से वो फॉल्स प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। आज से 2 साल पहले PWD सेक्रेटरी जो दिल्ली सरकार के हैं, उन्होंने हेल्थ सेक्रेटरी को एक लेटर लिखा, पत्र लिखा, और उस पत्र का जिक्र साफ साफ उसमें लिखा है कि किसी भी तरह की जो सड़क होगी, PWD की रोड्स होगी जो 60 फुट या उससे चौड़ी होंगी, उन सभी सड़कों पर कोई भी मोहल्ला क्लिनिक बिना म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, संबंधित म्युनिसिपल कॉरपोरेशन या संबंधित ट्रैफिक पुलिस से बिना इजाज़त लिए, बिना NOC, बिना इंटीमेशन, बिना परमिशन के वो मोहल्ला क्लिनिक सड़क के किनारे नहीं बना सकते। जनता को, दिल्ली के मीडिया को भ्रमित ना करें, और जिस तरह वो बेशर्मी से झूठ बोल रहे हैं, और उससे भी ज़्यादा शर्म की बात यह है कि उनके जो मीडिया सलाहकार हैं, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, जो पेरोल पे हैं, और वो उनकी वकालत कर रहे हैं, ये खुलेआम मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन है, वायलेशन है, जो दिल्ली के मुख्यमंत्री पहले भी करते रहे हैं और अब फिर कर रहे हैं। आपने देखा होगा वो किस तरह से मोहल्ला क्लिनिक के नाम पर अपना प्रचार प्रसार, अपना फोटो लगाकर कर रहे हैं। मैं तो चुनाव आयोग से कहूँगा कि वो उसकी भी तहकीकात करें, और जिस तरह से जो उनके मीडिया एडवाइज़र हैं मिस्टर शर्मा, उनकी भी जांच की जाए, और वो एक पेरोल पर, गवर्नमेंट के पेरोल पर होते हुए भी एक आम आदमी पार्टी यानी राजनीतिक दल का फेवर की बात कर रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं। मैं आज इस मंच से उसको भी कंडेम करता हूं, और इसकी भी चुनाव आचार संहिता का जो उल्लंघन किया, इसकी भी जांच होनी चाहिए। मित्रों, ये मुद्दा जो आज हम लोग यहाँ चर्चा कर रहे हैं, ये हम लोगों को इसलिए आना पड़ा कि वो झूठ दर झूठ बोले जा रहे हैं। और ऐसे समय जब कारपोरेशन को उन्होंने पिछले वर्ष 1 पैसा नहीं दिया, जो पैसा हम सफाई कर्मियों के लिए लगा सकते थे, जो पैसा हम ड्रेनेज सिस्टम के इम्प्रूवमेंट के लिए खर्च करते थे, उस पैसे को उन्होंने 1 पैसा नहीं दिया, प्लान 8 का पैसा। और कहते ही हैं कि हमने 10 से 12% आपका ग्लोबल शेयर कर दिया। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि ये उन्होंने बिल्कुल
धोखाधड़ी की है हमारे साथ कि जो पैसा वो पहले हमें 10% देते थे और उससे उसके अलग प्लान हेड का पैसा हमें लगभग 700 करोड़ मिलता था। इस बार हमने 800 करोड़ रुपया क्लेम किया जो उन्होंने बिल्कुल जीरो कर दिया। और मैं सिर्फ एक हेड की बात करूं जो दिल्ली के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जिसकी वजह से सफाई में दिक्कत आती थी। हम सफाई कर्मियों को सैलरी भी देने में दिक्कत होती थी, उनकी पेंशन देने में दिक्कत होती है, उनके एरियर्स देने में दिक्कत होती है। और आज जिस तरह से वो ना तो हमें अनऑथराइज्ड कॉलोनी में काम करने देते हैं, ना उसके लिए पैसा देते हैं। बिल्कुल उनकी मंशा और नीयत साफ है। वो चुनाव के वक्त ऐसे मुद्दे उठाकर दिल्ली की जनता को गुमराह करना चाहते हैं जो काम उन्होंने पिछले 4-5 वर्षों में कर ही नहीं पाए। और जो मोहल्ला क्लिनिक की अगर बात करें तो 2 साल बाद अब चुनाव के वक्त उनको ये याद आ रहा है। और ये मुद्दा उन्होंने चुनाव के लिए खासतौर से ये पूरा प्लान उनका जो पूरी पिक्चर उन्होंने प्लान बनाई है, आज मैं इस मंच के माध्यम से आपको और दिल्ली के मुख्यमंत्री जी को भी कहना चाहता हूं कि जिस तरह से वो झूठ दर झूठ बोल रहे हैं, इससे दिल्ली का भला नहीं होगा। दिल्ली का अगर आप वास्तविक भला करना चाहते हैं तो झूठ बोलना बंद करें और फाल्स प्रोपेगेंडा करना बंद करें। धन्यवाद। मैं इतना ही कहना चाहता मीडिया के सभी बंधुओं को मेरा नमस्कार। मैं आदेश जी की बात को आगे बढ़ाते हुए जो वो कह रहे हैं वो बिल्कुल सच है कि हमारे लिए मुख्यमंत्री कहूँगा उनको आदरणीय जो जिस प्रकार से झूठ बोलते हैं और जिस प्रकार से वो जगलरी करते हैं वो उनका अपना एक अंदाज है। लेकिन मैं तो मित्रों आज एक पूरा आपके समक्ष ये लाया हूँ जो पिछले वर्ष से पिछले हर महीने लगभग मैं उनको एक पत्र के माध्यम से, मेल के माध्यम से, हार्ड कॉपी के माध्यम से उनको एक पत्र लिखता हूँ और पूरी डिटेल के साथ लिखता हूँ। और लास्ट जो मैंने पत्र लिखा है वो 3/4/2019 यानी कि इसी माह में 3 तारीख को लिखा है। और उनसे मैंने गुजारिश की है, प्रार्थना की है कि दिल्ली की जनता के साथ मजाक मत करो, उनको पंगु मत बनाओ, उनको बीमार मत बनाओ, उनको अस्वस्थ मत बनाओ। दिल्ली की जनता ने आपको 66-67 सीटें दे करके दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाया है और आप ये चाहते हैं कि दिल्ली बीमार हो जाए और अपना वो बहाना बनाते हैं कि मोदी जी हमें पैसा नहीं दे रहे, हमें केंद्र सरकार पैसा नहीं दे रही, बल्कि अपना शेयर और जो उन्होंने केंद्र से मिलना चाहिए वो उनका बहुत अधिक बढ़ गया। लेकिन जो एमसीडी को उन्हें फंड देना चाहिए वो पिछले सालों की बजाय इस साल उन्होंने ऐसी जगलरी करके ये सब हमारा उन्होंने काट दिया है। और जो थर्ड फाइनेंस कमीशन को जिसके हिसाब से हमें लगभग 1000 करोड़ रुपए साउथ दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को मिलता था, जो 2016-17 में भी मिला, 2017-18 में भी मिला, लेकिन 2018-19 में भी अब उन्होंने आकर के जो 5th और 4th को तो इम्प्लीमेंट ही नहीं किया, जो कि 12.5% हो गया था 10.5 से। और अब जो जगलरी करके उन्होंने हमारा सब पैसा काट दिया है और अब वो कह रहे हैं कि हम सिर्फ आपको लगभग 400 या 492 करोड़ रुपए देंगे, जो कि थर्ड के हिसाब से भी लगभग 700 करोड़ रुपए कम है। तो इसलिए जहां साउथ दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन बहुत ही संवेदनशीलता से लोगों के बीच में काम करती है, सफाई का काम जो बेसिक काम है, और ये कॉन्स्टिट्यूशनल जिम्मेवारी है राज्य सरकारों की जिम्मेवारी की निगमों को चलाए, वो उसी से पीछे हट रहे हैं। चाहे वो सैनिटेशन का मामला हो, चाहे वो एजुकेशन का मामला हो, या रीसेटलमेंट कॉलोनी में कोई काम करने की बात हो, उन सब कामों में, या पब्लिक हेल्थ का मामला हो, डिस्पेंसरी बनाने का काम हो, ट्रांसपोर्ट का काम हो, मिड डे मील का काम हो, इन सब कामों के पैसों को रोक दिया गया है, जिससे हमारे सभी प्रकार के जो हमने टेंडर्स भी किए हुए थे उन सब को भी हमें, आप सब भी बहुत भांति से जानते हैं जो लोग एमसीडी को कवर करते हैं, उनके टेंडर्स को भी हमने वर्क ऑर्डर इशू नहीं किए हैं, क्योंकि अगर हमारे पे पहले ही 700-800 करोड़ की लायबिलिटी है तो हम और लायबिलिटी अपने सिर पे कैसे ले सकते हैं जब हमारे दिल्ली सरकार ने पैसों को रोक दिया है। तो मेरी आपसे प्रार्थना है। वहीं एक और हमने अपनी 31 तारीख को ये बुक भी रिलीज की थी कि जिसमें हमने दक्षिणी दिल्ली नगर निगम में पिछले साल में किए गए कामों की भी चित्रों के द्वारा
ये सब रिपोर्ट दी है वहीं, लेकिन हमने आगे आने वाले समय में अपने सब कामों को, विकास के कामों को रोका है। ये मेरी उनसे प्रार्थना है कि उनको सद्बुद्धि दे। नवरात्रों के मौके पे मैं आपको बधाई देता हूँ, और लेकिन ये हमारी आपसे, आपके माध्यम से भी प्रार्थना है कि आप ये पैसा हमारे को दिलवाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। प्रदेश उपाध्यक्ष राजू बब्बर जी, अशोक गोयल जी, हमारे दोनों निगम के मेयर साथी आदेश जी, नरेंद्र जी, एवं यहाँ उपस्थित हमारे सभी मीडिया बंधु, हम तो एक साल में केजरीवाल जी से केस लड़ना सीखा कि कोर्ट से केस लड़के कैसे इनसे पैसा ले। मैंने लगातार प्रयास किया और उनको कोर्ट के द्वारा रताड़ भी लगाया और मैंने पैसा भी लेने में सफल हुआ। जो दिसंबर 2018 में 330 करोड़, जनवरी 2019 में 632 करोड़ और 20/3/2019 को 404 करोड़ हमने कोर्ट से पैसा इनसे लिया। और कोर्ट ने कोर्ट के मैं बधाई देना चाहता हूँ, कोर्ट ने ऐसा केजरीवाल जी को रताड़ा कि आपकी इस डेट को, इस टेन को पैसा देना ही देना है। और पैसा मिला। मैंने अपने सभी कर्मचारियों का टाइम से वेतन देने में सफल हुआ। आज पूर्वी दिल्ली नगर निगम का 1 साल पहले, 2 साल पहले जब हम लोगों ने चुन करके आए थे तो उस टाइम में बहुत ही दयनीय स्थिति थी। हमारे कर्मचारियों की सैलरी 3 से 4 महीने तक बैकलॉग था। लेकिन आज हमने इस प्रयास से, कोर्ट के प्रयास से पूरे मार्च तक का सैलरी हम सभी कर्मचारियों को ए ग्रेड से लेकर डी ग्रेड तक के कर्मचारियों को सैलरी दे पाया। के 3D4 में जो पैसा हम लोगों को मिलता है वो पैसा नाली बनाने के लिए, रोड बनाने के लिए, पार्कों के लिए, किसी भी मद में उन्होंने 1 रुपये पैसा प्लान हेड में नहीं दिया। थोड़ा पैसा हमको 160 फ्लोर मार्क प्लान हेड में पैसा दिया। वो पैसा चिन्हित करके केवल हॉस्पिटलों के दवाई के लिए और स्कूलों के लिए उन्होंने पैसा दिया, जिससे हम लोगों ने स्कूल और हॉस्पिटल में कुछ काम कर पाया। तो अभी यही पूर्वी दिल्ली की स्थिति है। चौथा वित्त आयोग का पैसा जो हमारा, इन्होंने 5वां वित्त आयोग 2016 से लेकर 18-19 तक का जो लागू किया, उसका भी पैसा अभी तक पूरा पैसा नहीं दिया। उसमें भी 210 करोड़ रुपए हमारा बकाया रखा। इसके अलावा 2012 से लेकर 2016 तक जो फोर्थ फाइनेंस कमीशन का पैसा था, वो भी पैसा इन्होंने टोटल का टोटल बाकी रखा है, जो 3195 करोड़ रुपए होता है। अगर वो पैसा मिले तो हमारा जो 1400 करोड़ रुपए अभी हमारे 2000 पीछे का 2018 तक, 2013 से 2018 तक का कर्मचारियों का एरियर बाकी है पूरा, वो 1400 करोड़ रुपए है। अगर वो पैसा दे दे तो हम अपने कुछ न विकास का काम न करें, लेकिन कर्मचारी के हित में देख करके कर्मचारियों का एरियर का पैसा दे पाए। तो मैं आप लोगों के माध्यम से यही बताना चाहता हूँ कि केजरीवाल जी झूठ बोलना। बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, जैसे जो डेली वेजर हैं और जो लीव सब्सिट्यूट है, उनकी सैलरी अभी तक उन्हें नहीं मिली, तो उसके लिए क्या हो रहा है? हाँ जी शाबनी जी, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी जब सफाई कर्मियों की स्ट्राइक हुई थी, उसमें प्रमुख उनकी 4 डिमांड थी। एक उनके रेगुलाइजेशन की थी, एक लेफ्ट आउट केसेस था, और तीसरा उनके एरियर्स की थी, और चौथा उनको कैशलेस। इन चारों पे हमने बहुत गंभीरतापूर्वक उनके नेताओं से बातचीत की और उसमें रिजॉल्व किया, जिसमें पहले की 3 मांगे हैं कैशलेस पे हम भी जा रहे हैं, उसके लिए एजेंसी नियुक्त कर रहे हैं। लेकिन जो पहले 3 है उसके लिए हमने करना भी शुरू कर दिया। जिस केस की आप बात करें लेफ्ट आउट केसेस की 900, उसके लिए भी प्रक्रिया बिल्कुल जारी है। जोन से लिस्ट भी आ रही है, आपकी हमारी पहले भी बात हुई है, हम उसको जल्दी ही कर रहे हैं। हम सिर्फ इतना कर रहे हैं कि फुल प्रूफ हो जाए, जिससे कि जो सफाई कर्मी एक्चुअल है, जो जिनको हमें देना है और जो वास्तव में जेन्युइन, ऐसा ना हो कि कोई ऐसा काम हो जाए कि जो गलत व्यक्ति को हो जाए, लेफ्ट आउट केस को हम रेगुलाइज कर दें। इसके लिए हम उसको डबल चेक, इससे पहले कोर्ट में लिस्ट जमा हुई थी, उस लिस्ट को भी मंगा लिया गया है और हम वेरिफिकेशन कर रहे हैं। वेरिफिकेशन का दौर होते ही हम उनको लेटर देना शुरू कर दिए। कुछ तो हमने कर्मचारियों को लेटर दे भी दिए हैं। सर मेरा सवाल है, दिल्ली के तमाम हॉस्पिटल, मॉल्स एंड कमर्शियल स्पेसेस में
पार्किंग फ्री है, लेकिन पार्किंग माफिया एक्टिव है। दिल्ली हाईकोर्ट का 19 फरवरी 2018 को ऑर्डर किया हुआ है, इस पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं है। लगातार जो पार्किंग माफिया है आपने किया है इस ना? पर आप लोग क्या कहेंगे? पार्किंग हमने में फ्री किया है। हमारे एमसीडी के आदेशानुसार, मैं साउथ की बात कर रहा हूँ, वैसे उसमें पार्किंग हॉस्पिटल्स और मॉल्स में बिल्कुल फ्री है। अखबार में भी इसके तहत एडवर्टीजमेंट दिया गया है, बार बार किया गया है। इवन हाउस में भी और मीडिया के लोगों को भी हमने कहा गया है कि कहीं अगर कहीं आपको कोई इसके खिलाफ कोई बात आप जानते हैं और कहीं चार्ज किया जा रहा है या कुछ माफिया कोई इस तरह से सक्रिय है, तो हमारी जानकारी में लाइए। मैं खुद जाकर के वहाँ पे छापा मारने के लिए अपने अफसरों के लिए तैयार हूँ। और दूसरा, कुछ 1 या 2 में कोर्ट में गए हैं, उनको कोर्ट से कुछ राहत मिली है, वो लोग सिर्फ चार्ज कर रहे हैं, लेकिन वो भी जो चार्ज कर रहे हैं वो भी एक अलग फंड में इकट्ठा कर रहे हैं, ताकि अगर उसका जो भी बाद में फैसला होगा तो हमारी तरफ से हमारे जितने भी मॉल्स और हॉस्पिटल्स हैं उसमें पार्किंग फ्री है। और अगर कोई आपके संज्ञान में इस तरह का कोई आता है कि वहाँ पे कोई चार्ज किया जा रहा है, तो प्लीज हमारे नोटिस में जरूर लाइए, हम उसको चेक करवाएंगे। सर, आप अपने लोगों को भेजिए, अभी भी भाई की जाके आप किसी भी हॉस्पिटल में अपने लोगों को भेजिए, चेक करवाइए। ऐसी लगातार भाई चल रही है। जी, अगर आपके भी कोई स्पेसिफिक जानकारी हो आप मेरे से शेयर कर लीजिएगा, हम जरूर उसको चेक कराएंगे और कार्रवाई होगी, सख्त से सख्त कार्रवाई होगी।